ये खुशी मेरी अलग ही होती है जब मैं कस्टमर से ऐसे मिलती हूँ और उन्हें केक देती हूँ। और हाँ, आज का केक ना मेरे घर के लिए ही है, मेरी दीदी का बेटा है, उसके बर्थडे के लिए, ठीक है। और आप सब ना दीदी, दादा, भैया, भाभी ये सब सुन के बिल्कुल भी कंफ्यूज मत होना, क्योंकि मेरी फैमिली बहुत बड़ी है और मुझे बड़ी फैमिली में रहना ही बहुत अच्छा लगता है। उसी तरह से मुझे यूट्यूब पर भी एक बहुत बड़ी फैमिली मिली है। और आप सब जानते हो, जब मैं घर के लिए केक बनाती हूँ तो मेरे मन में जो भी आता है बस मैं बनाती जाती हूँ, ये सोचकर शायद कुछ अच्छा बन जाए। और मैं कोशिश कर रही हूँ कल 7:30 पर एक फुल वीडियो अपलोड करने की। अगर एडिटिंग वगैरह सब कुछ टाइम पर हो गया तो कल 7:30 पर एक फुल वीडियो अपलोड होगा, जिसमें मैंने आपको बहुत यूजफुल चीज दिखाई और हमने बहुत